अगर आपको खर्राटे आते हैं और आप उसे हल्के में ले रहे हैं तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती साबित हो सकता है, क्योंकि जिन खर्राटों को हम अमूमन अपनी जिंदगी में साधारण लेकर चलते हैं वो आगे चलकर आपकी जान भी ले सकते हैं। और ये हम नहीं बल्कि बीकानेर एसपी मेडिकल कॉलेज के एक शोध में स्पष्ट हुआ है। देखते हैं रिपोर्ट। सांसों का अंदर जाना और बाहर आना शायद इतनी ही जिंदगी है। अगर ये बंद तो मानो सब कुछ बंद। सांस में रुकावट को लेकर बीकानेर के शोधकर्ता इन दिनों कई तरह के शोध कार्यों में लगे हैं, जो अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण है। चाहे अस्थमा के रोगियों को नींद में सांस लेने की दिक्कत हो या फिर साधारण कहे जाने वाले खर्राटे, ये दोनों कभी भी आपके लिए जानलेवा साबित हो सकते हैं, क्योंकि बीकानेर के एसपी मेडिकल कॉलेज के शोधकर्ताओं ने इस बात पर मोहर लगा दी है। नींद में सांस रुक जाती है मरीजों की, और वो भी बार बार रुकती है। अब सांस बार बार रुकती है, उसकी वजह से मरीज अगले दिन चिड़चिड़ापन होना, रात को बार बार नींद खुलना, जिसकी वजह से इवन ये होता है कि सुबह के टाइम फटीग होना, यानी कि काम करते वक्त उनको बार बार नींद आना। इवन ये उनको ऐसे मरीज ये जो होते हैं उनको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। अगर आप अस्थमा से पीड़ित हैं और नींद में सांस रुक जाती है तो ये बेहद खतरनाक हो सकता है। वहीं खर्राटे का आना एक ऐसा संकेत है जो मरीज को नींद के वक्त स्लीप एपनिया का संकेत देता है, क्योंकि अस्थमा में सांस रुक जाती है तो खर्राटे वाली स्थिति में सांस लगातार रुकती है और चलती है। एक अध्ययन के तहत खर्राटे लेने वालों में 20% लोग स्लीप एपनिया से पीड़ित हैं। वहीं ज्यादा वजन वाली महिलाओं में इसका खतरा ज्यादा होता है। शोध के क्षेत्र में उत्तर भारत में अपना अहम स्थान रखने वाले पीबीएम हॉस्पिटल के सांस रोग विभाग के हेड डॉक्टर गुंजन सोनी और एसपी मेडिकल कॉलेज के अस्थमा विभाग के डॉक्टर कपिल देव चौधरी ने अस्थमा और खर्राटे को लेकर सर्वे किया, जिसमें 16 से 75 साल की उम्र के 60 रोगियों में 46% को नींद में सांस रुकने की बीमारी पाई गई। अगर आपको खर्राटे आते हैं तो डॉक्टर के पास जाएं, जो कि रेस्पिरेटरी फिजिशियन हो, वो आपकी जांच करेगा। इसमें रात को हम जांच करते हैं पेशेंट की, और उसमें हमें पता लगता है कि इसको कौन सी तरह की बीमारी है, खर्राटे कौन सी तरह के हैं। तो उससे हमें ये मालूम चल के हम एक मशीन आती है CPAP करके फिर पेशेंट को देते हैं, जिससे उसकी जान बचती है। नींद में सांस रुकने के कारणों को देखें तो मोटापे की वजह से सांस नली के पास वसा जमा होना, उम्र बढ़ने के साथ गले का सकरा होना, अल्कोहल का इस्तेमाल करना, अस्थमा और साइनस होना भी इसके कारणों में आता है। डॉक्टर्स का कहना है कि इसका इलाज संभव है। अगर वक्त पर इसका इलाज हो जाए तो ये दिक्कत दूर हो सकती है, वरना ये जानलेवा भी साबित हो सकती है। रौनक व्यास, जी मीडिया।